ये है लून बर्ड, जिसकी आवाज़ इतनी डरावनी कि अगर कोई रात को सुन ले तो उसकी रूह कांप जाए। और ये है शूबिल, जिसका इतना नाम खतरनाक है उतनी ही इसकी आवाज़ भी कुछ ऐसी। और ये है लाइव बर्ड, जब ये जंगल में चिल्लाती है तब डायन का बच्चा रोता है, क्योंकि इसकी आवाज़ कुछ ऐसी है।